अपनी मदद आप भाई, इंश्योरेंस अपनी अपनी जी। ना जी भाई जी डेंजरस चीज़ है जी, मोस्ट डेंजरस, फुल ऑफ कारी कैटल फार्म और ऐसी की। अस्सलामुअलैकुम जी, वेलकम हो गया आप लोगों का G6 बुल क्रेज़ के ऊपर। आज हम लोग आए हुए हैं ईद के थोड़े फतजंगी जानवर देख रहे हैं गुलशन सैयद E18 शिकारी कैटल फार्म पे। आपको यहाँ पे खूबसूरत नयाब चीज़ें दिखाते हैं फतजंगी फुल तैयारियों में। माशाल्लाह जी बहुत प्यारे जानवर माशाल्लाह जी। फर्स्ट ब्यूटी शिकारी कैटल फार्म तला गंगिया, माशाल्लाह जी ईद की फुल तैयारियों में। माशाल्लाह माशाल्लाह तला गंगिया और शिकारी कैटल फार्म, माशाल्लाह माशाल्लाह फुल टोर अम्मी साइड पे हो। फुल ईद की तैयारियों में। क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह। सेकंड ब्यूटी ऑफ शिकारी कैटल फार्म बुरिया, माशाल्लाह जी माशाल्लाह माशाल्लाह फुल टोरो शोरूम। फुल ईद की तैयारियों में ये जानवर, माशाल्लाह माशाल्लाह फुल पलाइयाँ शलाइयाँ हुई हुई हैं, फुल करंट शरंट नखरा टखरा, माशाल्लाह माशाल्लाह। लो जी पहलवान और शिकारी कैटल फार्म, माशाल्लाह जी माशाल्लाह। शूटर और शिकारी कैटल फार्म, माशाल्लाह जी माशाल्लाह फुल ईद की तैयारियों में। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही प्यारा। डॉक्टर और शिकारी कैटल फार्म, माशाल्लाह जी माशाल्लाह।
पहले वो मार लेते हैं बाद में, वो पहले वो ले आओ। माशाल्लाह जी, मोना हुसैन और शिकारी कैटल फार्म, माशाल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह जी, प्रिंस ऑफ शिकारी कैटल फार्म, माशाल्लाह माशाल्लाह। बस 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 हम बस बस पाणक राखी। चलो जी। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बेबी ऑफ शिकारी कैटल फार्म, माशाल्लाह माशाल्लाह। इंशाल्लाह जी 2025 के लिए माशाल्लाह माशाल्लाह। नहीं जीवा बनाड़े आते हो रास्ते नहीं है मगरत बाल में जीवा होते हैं तो चेक कर उस्ताद है मेरा उस्ताद उसका ही रहती है ना ये भी करना है 2025 पहले उसका ले आके हो जो ना लम्बे लग गया डर लगा इन्हें तुम्हारे क्या था ये ना हम के तुम्हार कर दो सारे फुल शूटर पांडा, डेंजरस ब्यूटी ऑफ शिकारी कैटल फार्म, फुल ईद की पलाइयों में जी। अपनी मदद आप भाई, इंश्योरेंस अपनी अपनी जी। ना जी भाई जी, डेंजरस चीज़ है जी, मोस्ट डेंजरस बुल ऑफ शिकारी कैटल फार्म। फुल करंट की, फुल नफरा टफरा, ओए होए होए, फुल ईद की तैयारियों में जी, फुल टोरे दिखाते हुए, ओए होए होए, क्या बात है जी, क्या बात, माशाल्लाह जी माशाल्लाह। शेफ में कौन करना है पे ये है वो नक्के बात करो, नक्के तू सर तो आपने जान में जान सेट दो गिलास वो गई गाने के दिन की चीज जाने से
लगे चुप्पा नहीं लगे नहीं चलो चलो यार बच्चा आओ डाउन थोड़ा दरख्त दरख्त ले जाओ दरख्त ले जाओ दरख्त ले जाओ दरख्त ले जाओ लो और ऐसी गई अच्छा तो शौकीन हजरात के लिए शिकारी कैटल फार्म के दरवाजे हमेशा खुले हुए हैं। आप जब चाहें आएँ, अपना शौक़ करें। यहाँ पर 2 दांत जानवर मौजूद हैं और अच्छे ईद की तैयारियों में मौजूद हैं, फुल मस्ती से भरपूर है। आप लोग आएँ, अपना शौक़ भी पूरा करें और अपने लिए ईद के जानवर भी लेकर जाएँ यहाँ से। बस